अभी हम लोग आए हैं साइंस म्यूजियम में। और ये देखो क्या दिखा है मुझे, फाइटर जेट साइंस म्यूजियम में है ये देखो। अभी अंदर चलते हैं और वीडियो ला होगा तो कर लेंगे, वीडियो करेंगे। और अंदर से अभी अंदर नहीं गए, ये बाहर से दिखा रहा हूँ। ये सब बाहर का नज़ारा है, ये देखो। और ये सब बाहर का नज़ारा है। ये बाहर से देखते हैं, बाद में अंदर जाएंगे। बाहर से ये सब देखते हैं। जब ये देखो फाइटर जेट, ये रियल वाला फाइटर जेट, ये देखो यहाँ पर सब लिखा हुआ है। MiG-21 MiG-21 टेक्निकल डिस्क्रिप्शन, ये यही वाला है। ये जो MiG-21 है ना, यही वाला है। MiG-21 C717 है ये देखो, ये रियल वाला है। ये देखो ना, ये MiG-21 ये रियल वाला है, यहाँ पर रखा हुआ है। और ये देखो और ये देखो भाई, इतना बड़ा टेप, इतना बड़ा टेप मुझे भाई, हमें सही में ये तो जादू है। पानी कहाँ से आ रहा है बे? मुझे बता, इधर एक ट्रांसपेरेंट पाइप है। ऐसा कुछ नज़ारा है बाहर से। और ये देखो जादू, ये वाला जादू। और अभी हम लोग सामने जाते हैं और आगे जाते हैं और अच्छे से दिखाते हैं आप लोग। तो फाउंटेन में क्या मिल गया हमको, ये देखो। हाँ, ये मछली है, यहाँ पर मछली देख लिया। और अभी हम लोग और सामने जा रहे हैं ये सब देखने के लिए। ये बच्चों के खेलने, ये क्या चीज़ है? अच्छा, वो 2 किलो का है ये, मतलब 2 किलो का जो मेजरमेंट का है ना, उसको उठाना है तुमको। और ये ऐसा कुछ है पार्क। और यहाँ पर कबूतर है, कबूतर। वो देखो ये वो देखो। अभी और आगे चलते हैं और आपको दिखाते हैं। ये देखो मछली, वो देखो क्या मछली। वो और भी खरगोश है, वो देखो। हाँ, मैंने देखा नहीं। देखो भांजा बोला यहाँ पर और भी खरगोश है, मैंने ध्यान ही नहीं दिया। और ये बहुत बड़ा है अंदर से। अच्छा तो देखते हैं, उठा सकते हो क्या हमारा? अबे इसमें नहीं, इस पे जाओ। इस पे हाँ, या अबे उठा दिया। यहाँ पर शायद 10 किलो है, ठीक है, 10 किलो वजन है। और ये इकरा ने उठा, पैर से नहीं, हाथ से उठा के दिखाओ। ये वाला नहीं होगा, ये वाला उठा के दिखाओ। अरे भाई दम तो है। अच्छा ये देखो, ये तो मैं पंप के जैसा, ये देखो पंप के जैसा, इतना मक्खन। ये देखो ये क्या है बे, इसको घुमाओ। अच्छा ये देखो, अरे भाई ये तो मजेदार है बे। बन जाया इसके ऊपर और मैं से इसको हाथ से उठाऊंगा। ये अबे ये उठा दिया। हाँ उतर गया अभी। ये क्या है, ये उसे पंप है। अच्छा तो इसमें पानी उठता है। तो जा उधर जा पे। यहाँ से ये तो नीचे पानी है, ठीक है, और ये पंप है। यहाँ से पानी निकलेगा और इससे निकल जाएगा। दिखाता हूँ। रवंजा के अभी ट्रैम्पोलिन के ऊपर चढ़ चुका है, देखो। इसको बहुत मजा आ रहा है यहाँ पर, तो मेरे भांजे को। ये एक और अंदर जा रहे हैं आराम से। इको हाँ इलाके में आ चुके हैं। और ये देखो भाई अंदर बहुत जानवर है, मतलब स्टैचू है जानवरों का। दिखाता हूँ, रुको। ये देखो
और डायनासोर, डायनासोर है बे। ये इसका नाम क्या है, मैं भूल गया इसका, आप लोग कमेंट में बताना। यहाँ पर है, यहाँ पर है, यहाँ पर है, क्या है इसका नाम? हाँ, डायमेरोटॉन। और इसका नाम क्या है? साइनोगेटस। और ये तो डायनासोर है, ये सब। अंदर और भी बहुत सारे चीज़ है, आपको दिखाता हूँ। ये देखो प्रोजेक्टर लगा हुआ है यहाँ पर, और अभी यहाँ पर है बहुत सारे, और तो कुछ नहीं यहाँ पर, बस छोटे छोटे घर है यहाँ पर शायद से। मुझे कुछ बहुत तगड़ा दिखा है, ये देखो, ये देखो, ये है PSLV भारत का रॉकेट। ये देखो, दिखाता हूँ, ये देखो, ये गुवाहाटी का साइंस म्यूजियम, साइंस सेंटर, नेशनल साइंस सेंटर में ये रखा हुआ है यहाँ पर। अभी चलते हैं ऊपर यहाँ से और दिखाते हैं। ये तो प्ले जोन है, प्ले जोन आ गया यहाँ पर। कैमरा इतना ब्लर क्यों हो रहा है, रुको साफ करने दो। ये आ गया प्ले जोन, ये ले, यहाँ कुछ है, एग्जिबिट है ना, अच्छा मेंटेनेंस में चल रहा है ये। और ये देखो, ये कौन है, ये कौन है? और ये आ चुके हैं फन साइंस में, यहाँ पर मज़े करेंगे, मज़े फन साइंस है। और ये भांजा आके लग चुका है, दिखा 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 दे। अरे भाई भाई, अरे सीट घूम रहा है यहाँ पे। ये मिल गया, रुको, मिल गया हमको, बहुत मज़ेदार है, मज़ेदार चीज़ है ये। देखो हमको क्या मिल गया अभी, ये माइन पे आया, यहाँ पर लोग माइन कर रहे, कोल माइन कर रहे शायद से। और अबे भाई, अच्छा ये कोल माइनिंग है, ये देखो कोल माइन करके ये धक्का दे रहे। अरे साहब जी, अरे साहब जी, साहब जी बहुत अच्छा वर्क कर रहे हो साहब जी, ऐसे ही करते रहो। और आप इधर खड़े क्यों हो, काम करो। यहाँ पर कोल माइनिंग चल रहा है यहाँ पर।